अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज जो है मैं आप लोगों को आईपी कैमरा कैसे फ़िट करते हैं, कैसे उसकी इंस्टॉलेशन करते हैं तो वो मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आप लोगों ने करना क्या है कि मेरा चैनल टेक बंडल्स को सब्सक्राइब करना है ताकि आप लोगों को इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस मिल सकें। तो चलें शुरू करते हैं। तो ये है अडाप्टर, पावर देनी है कैमरा को, तो ये इसके साथ हम लगाएंगे, फिट करेंगे। और दूसरी जो साइड है उसकी हम आईपी कैमरा के साथ लगाएंगे। ये मॉडल है V380। तो ये है इसका पावर की जगह जहाँ पर हम पावर लगा सकते हैं। और दूसरी साइड जो है ये हमने पावर लगा दी। इसके बाद का जो प्रोसेस है ये अब स्टार्ट हो रहा है जी। तो ये हो गया है, इसकी आवाज़ आई है पहले, इसका मतलब है इसकी हो रही है इंस्टॉलेशन, स्टार्टअप हो रहा है ये। एक्सेस पॉइंट को एस्टेब्लिश किया जा रहा है और ये एस्टेब्लिश हो गया है। तो अब मोबाइल के ऊपर किस तरह से सेटिंग करनी है तो वो आपको बताते हैं। तो ये रहा मोबाइल। तो हमने प्ले स्टोर पे जाना है पहले और इसका मॉडल जो है उसके मुताबिक इसकी ये मॉडल है आप लोगों का V380। तो ये हमने डाउनलोड करनी है एप्लीकेशन V380। और ये जो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है V380S, V380S करना है। और ये मैंने के पहले इंस्टॉल कर रखा है, डाउनलोड कर रखा है। तो अब मैं इसको इंस्टॉल नहीं करूँगा, ओपन ही करूँगा। तो ये ओपन हो रहा है एप्लीकेशन। तो इसके बाद हमने क्या करना है, वाईफाई के ऑप्शन पे जाना है और वायरलेस लैन या वाईफाई को ओपन करना है। तो इसके सिग्नल्स आ रहे हैं, पहले शुरू में देखें MV30234658 और ये कनेक्ट भी हो गया है। अगर ना हो तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे और ये कनेक्शन स्टार्ट करेगा। तो इसको हम करेंगे रिफ़्रेश, तो ये करेगा लोड, लोडिंग हो रही है, ये देखें आप। तो ये देखें कनेक्ट हो गया है, कनेक्ट हो रहा है, कनेक्टिंग। ये सिक्योरिटी नोटिस कह रहा है तो हमने नो करना है यहाँ पर। तो ये देखें ये कनेक्ट हो गया है, ये आईपी कैमरा आपका कनेक्ट हो गया है। लिहाजा